फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे ट्रांसलेशन के बारे में। इसका टाइटल है इम्पोर्टेंट ट्रांसलेशन रिलेटेड विद कंजंक्शंस ऑब्लिक लिंकर्स ऑब्लिक कनेक्टर्स हाइफन यूजफुल सेंटेंसेस फॉर एग्जाम्स। फर्स्ट सेंटेंसेस, क्योंकि वह आ रहा था, हमने फिल्म देखी। इस ट्रांसलेशन इज एज ही वॉज कमिंग वी वॉच्ड द मूवी। जैसे ही रवि यहाँ पहुँचा अंधेरा हो गया। एज सुन एज रवि रीच्ड हियर इट गॉट डार्क। जब से वे भारत आए हैं हमसे एक बार भी नहीं मिले हैं। दे हैव नॉट मेट अस सिंस दे केम टू इंडिया। वह सुबह से कहानी लिख रही है। शी हैज़ बिन राइटिंग अ स्टोरी सिंस मॉर्निंग। तेज चलो वरना गाड़ी छूट जाएगी। वॉक फास्ट और यू विल मिस द ट्रेन। फ्रेंड्स, इस तरह की इंफॉर्मेशन के लिए इस चैनल पे आते रहें और लाइक करते हैं। थैंक यू वेरी मच।